Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bless you, Yahusha HaMashiach. Yahusha HaMashiach, we magnify your name. Yahusha HaMashiach, we exalt you. Hallelujah. Exalt you, exalt you, exalt you. Hallelujah. Exalt you. Magnify, magnify you, magnify you. Magnify, magnify. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. We bless you, Lord. Bless your name, Lord. Bless your name. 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 Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Bless you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Lord, we bless you, bless you, bless you, bless you, bless you. Hallelujah. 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 Chamde di mashk di misal ਹੋਇਆ ਹੈ ਰੱਬਾ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਸੁੱਕੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰ ਮੈਂ ਨਾ ਭੁੱਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਤੇਰੀ ਨਜਾਤ ਦੇ ਸ਼ੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਬੇਹੋਸ਼ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਤੇਰੇ ਹੀ ਕੋਲ ਤੇ ਐ ਖੁਦਾ ਦਿਲ ਥੀ ਮੈਂ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ ਈਮਾਨ ਰੱਖੀ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਮੇਰ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਖੀ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਮੇਰ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਯਾਦ ਕਰਾਂਗਾ ਦਿਲ ਸੇਤੀ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ
सब शहादतां तेरी नजात शौक दे विच बेहोश है मेरी जान, मैनू सतों दे बे सबब तेरे ने सच्चे हुक्म सब मेरी मदद तू कर ऐ रब, तू यो ते है मेरी चट्टान, तेरी नजादे शौक दे विच हुंदी बेहोश है मेरी जान, तेरे ही कोल ते है खुदा, दिल थी मैं रखदा हाँ ईमान, तेरे ही कोल ते है खुदा, दिल थी मैं रखदा हाँ ईमान। हालेलुया। मेरी दुआ हुण तेरे हजूर विच, मेरी दुआ हुण तेरे हजूर विच पहुंचे बांग बखूर दे जा, मेरे वल तू छेती आ यहोवा, मैं पुकारदा हां मेरे वल तू छेती आ यहोवा, मैं पुकारदा हां मेरे वल तू छेती आ, जिमें कुर्बानी शामा दी होवे, जिमें कुर्बानी शामा दी होवे, हथ चुक ते थों मैं मंगा दुआ मेरे वल हुण छेती आ, छेती छेती आ मेरे वल छेती छेती आ, छेती छेती आ मेरे वल छेती छेती आ। हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड, हालेलुया, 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 धन्यवाद, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो। Bless you, bless you, bless you, bless you. Hallelujah. Bless your name, bless your name, bless your name, bless your name. Hallelujah. Bless you, Lord. Lord, we bless your name. Lord, we magnify you. Lord, we exalt you. Lord, you are so good. Lord, you are so kind. You are so merciful, Lord. Hallelujah. You are the rock of the ages. You are a refuge. You are a stronghold. Lord, you are a respite in the hour of crisis. You promised saying, call upon me in the days of trouble, and I will hear thee, and I will shew thee the thing that thou knowest not. Lord, we call upon your name. We call upon your holy name. We call upon your holy name, Lord. Hallelujah. We call upon your precious name. King of glory, hallelujah. King of glory, we call upon your holy name.
King of glory, we call upon your holy name. King of glory, we call upon your holy name. King of glory, we call upon your holy name. King of glory, we call upon your holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We call upon your holy name. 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 Hallelujah. We call upon your holy name. Lord, we call upon your holy name. Call upon your holy name. Hallelujah. We bless you, Jesus, Jesus of Nazareth. We bless your name. Bless your name. Bless your name. Bless your name. Tera dhanyavad, dhanyavad, dhanyavad. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Khudavand hum tere huzoor mein sabhi milke hum dua karenge. एक लेडी हमारे टाउन में है जो बहुत से कैसी एमसी में, उसका नाम है सुदेश कुमारी. सब मिलके दुआ करें. वो नया परिवार है, वो दो दिन से मेरे पास आए हैं. एक नया परिवार यीशु मसीह के चरणों में आएगा इस अद्भुत काम के द्वारा. सुदेश कुमारी को यीशु मसीह के चरणों में अर्पण करें सभी मिलके. सुदेश कुमारी को यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के हाथों में दें ताकि वो चंगी हो जाए. उसके प्लेटलेट काउंट एकदम शूट करें, ग्रो कर जाएं. हालेलुया. खुदावंद हम सुदेश कुमारी को तेरे कील शदे हाथों में देते. हम सब मिलके उसकी सालवेशन के लिए और उसकी चंगाई के लिए दुआ करते हैं. खुदावंद तू उसको छू. खुदावंद उसको छू अपने कील शदे हाथों से. खुदावंद छू अपने कील शदे हाथों से सुदेश कुमारी को. खुदावंद उसके प्लेटलेट के नाम में, और खुदावंद वो बाहर आ जाए इस वायरस से आपकी कुदरत के द्वारा, और वो और उसका घराना बचाया जाए. वो तेरे चरणों में आए. तुझे जाने कि तू कितना दयालु है खुदावंद, तू कितना सामर्थी है, कितना प्रेम करने वाला है. हालेलुया. सुदेश कुमारी के इर्द गिर्द तेरे दूतों का पहरा लगाते हैं. खुदावंद मैं तेरे खून का साया उसके ऊपर खोलता हूँ. कफार को खोलता हूँ, कफारे के लहू को खोलता हूँ सुदेश कुमारी के इर्द गिर्द. हालेलुया. धन्यवाद हो, धन्यवाद, धन्यवाद हो, धन्यवाद खुदावंद. आपके लहू की जय, आपके लहू की जय हो, आपके लहू की. मैं चाहता हूँ आप सभी एक दूसरे के लिए दुआ करें. अपने लिए दुआ मत करें, प्रे फॉर समबडी एल्स. जो ऑनलाइन है हमारे संग, उनके लिए, उनके घरानों के लिए, या जिस किसी को भी आप जानते हो, समबडी एल्स, नॉट यू, उनके लिए दुआ मांगे, इंटरसीड करें. हालेलुया. दूसरे के लिए दुआ करें. खुदावंद अगर आप किसी की बारी को सींचोगे, खुदावंद आपकी बारी को खुद सींच देगा. हालेलुया. लॉर्ड वी, लॉर्ड आई प्रे इन द नेम ऑफ जीसस फॉर मोनिका सबरवाल एंड अ सन लॉर्ड इन दिल्ली दैट यू वुड हील हिम. एंड लॉर्ड आई प्रे इन द नेम ऑफ जीसस ऑफ नाज़रेथ फॉर महेश कुमार इन दिल्ली दैट यू विल सेट हिम फ्री. Lord, Mr. Amiya will come to know you, Lord Jesus. And Lord, I pray in the name of Jesus of Nazareth, Lord, for the state of Punjab, that your spirit will move, Lord. Lord, that you will raise up true servants, true pastors and true shepherds, true leaders in Punjab. Lord, that your spirit will move like your spirit moved never before. Lord, I pray that your church will arise. Lord, people will awake out of deep slumber. खुदावंद तेरे सच्चे कलाम को जाने पंजाब में लोग, तेरे सच्चे कलाम को. खुदावंद तेरे कलाम के मखौर के साथ, उस फाउंटेन के संग जुड़े जो जीवित है खुदावंद. पास्टर खास करके अगुए खुदावंद, जो खुदावंद तेरी तेरी कलीसिया को भी सच्चा कलाम लेने नहीं देते. खुद तो नहीं लेते वो, दूसरों को भी लेने नहीं देते. खुदावंद तू गहरा आत्मा का काम कर. पंजाब के लिए हम प्रार्थना करते हैं खुदावंद, हरियाणा के लिए प्रार्थना करते हैं. तेरा आत्मा का काम हो हरियाणा में, जम्मू कश्मीर में हो, हिमाचल में हो खुदावंद. इन स्टेट्स में तेरा बहुत कम काम है. तेरा काम यहाँ फैले, खास करके उत्तर प्रदेश में खुदावंद तेरा रूह काम करे. सारा प्रोसिक्यूशन, शैतानी जुए, बंधन टूटें बिहार और उड़ीसा में. बिहार, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश,
इन तीनों राष्ट्रों को तेरे आगे लाते हैं, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश। खुदावंद तेरा आत्मा जुम्बश करे, तेरा आत्मा जोर से काम करे इन स्टेट्स में, और वेस्ट बंगाल में खुदावंद तेरा रूह का काम हो। खुदावंद बहुत अंधकार है इन स्टेट्स के अंदर, तेरी ज्योति चमके। खुदावंद सेवन सिस्टर्स जो नॉर्थ ईस्ट की हैं, वहाँ पे सच्ची क्रिश्चियनिटी, सच्ची मसीहत स्थापित हो, तेरा सच्चा कलाम फैले नॉर्थ ईस्ट में खुदावंद। हालेलुया खुदावंद, हम गुजरात के लिए, मध्य प्रदेश के लिए, छत्तीसगढ़ के लिए खुदावंद प्रार्थना करते हैं, तेरे कदमों में लाते हैं खुदावंद इन स्टेट्स को, तेरे खून के साए के नीचे लाते हैं, तेरी आशीष खोलते हैं खुदावंद। हालेलुया खुदावंद, आंध्र प्रदेश पे खुदावंद तेरी आशीष खोलते हैं खुदावंद, हम यीशु मसीह के नाम में तमिलनाडु पे, और खुदावंद हम यीशु मसीह के नाम में केरला पे तेरी बरकत को खोलते हैं, तेरे हाथ को खोलते हैं इंडिया पे, इंडिया में तेरी बेदारी काम करे, तेरे रूह की बेदारी काम करे, तेरे रूह की बेदारी, तेरे रूह की बेदारी काम करे, तेरे रूह की बेदारी, तेरे रूह की बेदारी, तेरे रूह की बेदारी काम करे, तेरा रूह काम करे, तेरा रूह काम करे, तेरा रूह काम करे, तेरा रूह काम करे, तेरा खून काम करे, तेरा खून काम करे, तेरा खून का, मैं तेरे लहू को खोलता हूँ भारतवर्ष में खुदावंद, अंडमान निकोबार और खुदावंद जो आइलैंड्स हैं हमारे इर्द गिर्द, तेरा आत्मा काम करे खुदावंद, तेरा रूह काम करे, तेरा रूह खुदावंद, बहुत से लोग अंधकार में भटक रहे हैं, बहुत से लोग खुदावंद सत्य की खोज में छटपटा रहे हैं खुदावंद, तेरे रूह का जोर, तेरे रूह की कुदरत काम करे, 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 तेरे रूह की कुदरत काम करे खुदावंद, तेरे रूह की कुदरत, तेरे रूह की कुदरत काम करे। हालेलुया खुदावंद, इस देश में एक बड़ी बेदारी आए खुदावंद, बड़ी बेदारी आए, इस देश को तेरे हाथों में देते हैं खुदावंद, इस देश की करप्शन और इस देश के अंदर भ्रष्टाचार, इस देश के अंदर गरीबों पे, लाचारों पे, दलितों पे अत्याचार, इस देश के अंदर करप्शन जो खुदावंद जुडिशरी में है, पॉलिटिक्स में है, पुलिस में है, अथॉरिटीज़ में है खुदावंद, जहाँ तेरे गरीब गुरबों को दबाया जाता है खुदावंद, उसके विरुद्ध में तेरी सामर्थ उतरे भारत देश में खुदावंद, तू न्याय करे इस देश में, जिन जिन चीज़ों का न्याय होना है उनका तू न्याय करे खुदावंद, इस देश में तेरा रूह काम करे, ताकि लाखों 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 गुना लाखों लोग तेरे चरणों में आए खुदावंद, तुझे जाने यीशु मसीह, तू ही सच्चा गडरिया है, ये लोग तेरे चरणों में आ जाएं। हालेलुया, तेरे लहू की जय, तेरे लहू की जय। खुदावंद हम इसराइल के लिए दुआ करते हैं खुदावंद, तेरी प्रजा, तेरे चेरिश्ड लोग हैं, तेरा परपेचुअल पोजेशन है, पीपल ऑफ द कवनेंट, द एप्पल ऑफ योर आई, लॉर्ड यू सेड यू विल नॉट कीप साइलेंट कंसर्निंग इसराइल, एंड फॉर द सेक ऑफ जेरूसलम यू विल नेवर रिमेन क्वाइट, लॉर्ड यू विल अराइज एंड यू विल सेव द हाउस होल्ड ऑफ इसराइल, फॉर अ फाउंटेन शैल बी ब्रोकन फॉर द हाउस ऑफ डेविड, दैट शैल पर्ज द इनिक्विटी फॉर द हाउस ऑफ यूडा एंड यश्रेल। हालेलुया लॉर्ड, आई प्रे फॉर तरसेम सिंह बालू एंड हिज वाइफ सीमा बालू फॉर हर किडनीज, लॉर्ड यू टच हर किडनीज, लॉर्ड टच हर किडनीज, वट एवर इज नेफ्रोलॉजिकल लैकिंग इन हर किडनीज, दैट योर स्पिरिट विल मूव, योर स्पिरिट विल मूव लॉर्ड, यू क्रिएट द टिश्यूज लॉर्ड, क्रिएट द टिश्यूज, द वेरी सेल्स लॉर्ड दैट क्रिएट किडनीज, मे यू परफॉर्म अ मिरेकल ऑन सीमा बालू लॉर्ड, वी प्लीड योर ब्लड ओवर हर लाइफ। हालेलुया हालेलुया जीसस, लॉर्ड जीसस, यू आर द किंग ऑफ द जूज, आरंट यू, यू आर,
You were born as a king of the Jews. You lived as a king of the Jews. When you died, Lord, there was an epitaph on the cross. In all those three widely read, known, and spoken languages, Hebrew, Greek, and Latin, that said, Isis Nazarene Rex Eudemia, INRI. Jesus of Nazareth, King of the Jews. You are coming back to rule and reign as King of the Jews. They are your people. Open their eyes, I pray. I pray for their salvation. Like the scales fell from the eyes of Saul, and he became an apostle Paul. I pray that the eyes of many will open. Hasidic Jews, the Orthodox Jews, Jews in Europe, Lord, Jews in Russia, Jews in different nations that are scattered. They will make Aliyah, they will return home, and their eyes will open. They will accept their Messiah. Excuse me. खुदावंद इसराइल को हम बरकत देते हैं, इसराइल के ऊपर बर्रे का खून छिड़कते हैं, इसराइली कनेसेट के लिए, बेंजामिन नेतन्याहू के लिए, ऑल द पार्लियामेंटेरियन, लॉर्ड देयर थिंक टैंक हु मेक पॉलिसीज एंड हु मेक प्लान्स फॉर द नेशन, लॉर्ड द इसराइली डिफेंस फोर्सेज, द इसराइली एयर फोर्स, इसराइली नेवी, इसराइली मिलिट्री, इसराइली इंटेलिजेंस, मोसाड एंड अदर पैरा मिलिट्री फोर्सेज, वी कमिट इन टू योर हैंड्स. We pray for the scientists in Israel. They contributed a lot to the world. The whole world owes a huge debt to the people of Israel. They may acknowledge or they may not. That's another question. खुदावंद हम प्रार्थना करते हैं इसराइली एग्रीकल्चरिस्टों के लिए. उन्होंने इनोवेशन लेकर आए खुदावंद इन एग्रीकल्चर. Bless them, Lord. Bless the land. You already bless the land. Milk and honey flows in that land. The fertile land, Lord, that produces everything that you created under the heavens. खुदावंद हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम में यूथ के लिए, इसराइली यूथ के लिए, यंग मैन एंड वेमेन के लिए, दोज हु आर इन द आर्मी ऑफ इसराइल, आई ब्लेस देम इन द नेम ऑफ जीसस, स्पीक प्रोटेक्शन ओवर देम. खुदावंद मैं माउंट मोराया के लिए, टेम्पल माउंट के लिए प्रार्थना करता हूँ. टेम्पल माउंट तेरे लोगों के हाथ में आए खुदावंद, जहाँ पे वो तेरी परस्तिश करें. हालेलुया. खुदावंद उन सब जूश लोगों को जो मेरे हृदय में हैं, जिन्हें मैंने देखा खुदावंद, उन्हें मैं तेरे हजूर में लाता हूँ, तेरी आशीष उनके ऊपर खोलता हूँ. हालेलुया. मैंने एक गीत लिखा है, वो गाता हूँ. सहून की याद में रोए बाबुल के दरिया के छोर, हमें रुलाए नगमे चाहे सितम करें घन घोर. जब उन्हें पकड़ के बाबुल ले गए और उनसे कहते हैं कि बाबुल के गीत हमारे लिए गाओ, उसके ऊपर ये जबूर है, बाय द रिवर्स ऑफ बेबीलोन. सहून के गीत क्यों गाएं हम असीर पर आए देश, बरबत बीण बिरखों पे टांगे राग करें क्यों पेश, बिरहा की रात कटे प्रभु नाही भेज नहीं अब भोर, हमें रुलाए नगमे चाहे सितम करें घन घोर. रहे सलामत इसराइल तू तेरे खेत खलियान, वैरी तेरे हारेंगे रख यस्सू पे ईमान, सुन फरियाद खुदावंदा तू इसराइल का जोर, हमें रुलाए नगमे चाहे सितम करें घन घोर. रहे
मुबारक यरूशलम तू अफजल तेरा नाम, हों रोशन तेरे कूचे गलियां हर सुबह और शाम। रहे जलाली यरूशलम तू अफजल तेरा नाम, हों रोशन तेरे कूचे गलियां हर सुबह और शाम। गर मैं भूलूं अजमत तेरी तो ठहरूंगा चोर, हमें रुलाए नगमे चाहे सितम करें घनघोर। हालेलुया। ये गीत मैंने लिखा बहुत बहुत नहीं, 5-6 साल पहले, और रिकॉर्ड भी किया इसे, फिर मैं दोबारा दिल्ली जाके करना चाहता हूँ। तो दुआ कीजिएगा कि 6-7 गीत हैं वो हम करने पाएँ, उनके वीडियो बनाने पाएँ और लोग उन्हें सीखें और लोग बरकत पाएँ। हालेलुया। खुदावंद हम तेरे नाम की हमद करते हैं, खुदावंद यीशु नासरी तेरे नाम को ऊंचा करते हैं, खुदावंद बनी इसराइल को तेरे कदमों में लाते हैं। हम यरूशलम की सलामती के लिए दुआ करते हैं, यरूशलम में सलामती हो, तेरी बरकत हो खुदावंद। इब्राहिम हमारे बाप, इसहाक हमारे बाप, यकूब हमारे बाप, दाऊद हमारे बाप की अंश पे, औलाद पे तेरी बरकत हो खुदावंद। हालेलुया, यीशु मसीह के जलाली नाम में आमीन। हालेलुया, हालेलुया। मैं आपको एक वचन देना चाहता हूँ, पढ़े मैं चाहता हूँ आप, 1 यूहन्ना 2:16। एक्सक्यूज मी, 1 यूहन्ना 2:16 प्लीज पढ़िए, इसे मार्क कीजिए, प्रिंट कीजिए। 1 जॉन 2:16, 1 यूहन्ना 2:16। हालेलुया। 1 यूहन्ना 2:2 उसकी 16 आयत, 1 यूहन्ना 2:16 सुनिए। हालेलुया, क्या लिखा है यहाँ पे? 1 यूहन्ना 2:16 इतना गहरा, एक ही आयत है पूरी बाइबल में जो आपको पूरी बाइबल का निचोड़ बता देगी। 1 यूहन्ना 2:16 सुने, इसके अंदर पूरी बाइबल आपको समझ आ जाएगी अगर 1 जॉन 2:16 आपको समझ आई। सुने, फॉर ऑल दैट इज इन द वर्ल्ड, इस दुनिया में जो कुछ है, ग्रीक वर्ड है कॉस्मोस, ये दुनिया जो है, इस दुनिया को शैतान ने हाईजैक किया है। बाइबल में लिखा है, कुरिन्थियों की पत्री में प्रेरित पौलुस कहता है, हसतान, शैतान जो है, डियाबलोस ग्रीक में लिखा है, डियाबलोस डेवल, वो इस संसार का हाकिम है, इस संसार के सिस्टम को जो चला रहा है उसका नाम है डियाबलोस अर्थात शैतान। ही इज गॉड ऑफ दिस वर्ल्ड, गॉड विद स्मॉल जी, छोटी जी वाला गॉड है वो, गॉड ऑफ दिस यूनिवर्स, जिसे कॉस्मोस लिखा गया है। तो इसका मतलब है इस संसार का जो सिस्टम है, ये दुनिया का जो सिस्टम चल रहा है, इस दुनिया का सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, रिलीजियस सिस्टम जो चल रहा है पूरी दुनिया में, उसको चलाने वाला है अंधकार का राजा। क्या लिखा है 2 कुरिन्थियों 4:4 में, सुने, 2 कुरिन्थियों 4:4 में, इन होम द गॉड ऑफ दिस वर्ल्ड हैथ ब्लाइंडेड द माइंड ऑफ देम विच बिलीव नॉट, लेस्ट द लाइट ऑफ द ग्लोरियस गॉस्पल ऑफ क्राइस्ट हु इज द इमेज ऑफ गॉड शुड शाइन अन टू देम। 2 कुरिन्थियों 4:4 क्या लिखता है कि इस संसार का जो हाकिम है, संसार का जो गॉड है विद स्मॉल जी,
कौन है, कौन है भाई और बहनों? सेटन है, शैतान है, डियाबलोस ग्रीक वर्ड है। यूहन्ना 8:44 पढ़े कुछ वचन, यूहन्ना रचित सुसमाचार 8:44, जॉन 8:44 पढ़ें। सुने क्या कहता प्रभु का वचन, ई आर ऑफ योर फादर द डेवल डियाबलोस। यीशु मसीह कहता है फरीसियों और सदूकियों को, तुम अपने पिता शैतान से हो, एंड द लस्ट्स ऑफ योर फादर ई विल डू। तुम क्या कर रहे हो, पूरा क्या कर रहे हो, अपने बाप शैतान की लस्ट को पूरा कर रहे हो। लस्ट जो है ना, ये कहाँ से पैदा हुई लस्ट? एक वर्ड है लव, अगापे, और एक शब्द है लस्ट। दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। बहुत से लोग लस्ट को लव समझ लेते हैं। लस्ट जो है हवस, वासना, वो प्यार नहीं है। प्रभु यीशु मसीह कहता है यूहन्ना 8:44 में, ई आर ऑफ योर फादर द डेवल एंड द लस्ट ऑफ योर फादर ई विल डू। ही वॉज अ मर्डरर फ्रॉम द बिगिनिंग एंड अबोर्ड नॉट इन द ट्रूथ बिकॉज देयर इज नो ट्रूथ इन हिम। व्हेन ही स्पीकेथ अ लाई ही स्पीकेथ ऑफ हिज ओन फॉर ही इज अ लायर एंड द फादर ऑफ इट। शैतान झूठा और झूठों का बाप है। वो अपने ही वजूद में से झूठ बोलता है, वो सत्य में खड़ा नहीं रहा, और उसकी लस्ट को तुम पूरा कर रहे हो। किसकी लस्ट को? शैतान की लस्ट को। यूहन्ना 12:31 वचन पढ़ें जल्दी से, यूहन्ना रचित सुसमाचार 12:31। सुनिए प्रभु क्या कहता है, नाउ इज द जजमेंट ऑफ दिस वर्ल्ड, नाउ शैल द प्रिंस ऑफ दिस वर्ल्ड बी कास्ट आउट। कौन है प्रिंस, राजकुमार इस दुनिया का कौन है? शैतान है, डियाबलोस। यहोवा उसे बाहर गिरा देगा निकाल के। हालेलुया। और इसी का यूहन्ना का 14 अध्याय में चलिए, यूहन्ना का 14 अध्याय 14:30 पढ़ें, हेयर आफ्टर आई विल नॉट टॉक मच विद यू फॉर द प्रिंस ऑफ दिस वर्ल्ड कमिथ एंड हैथ नथिंग इन मी। यीशु मसीह कहता है मैं तुम्हारे से ज़्यादा बात नहीं करूँगा, क्योंकि इस जगत का राजकुमार आ रहा है और उसका मुझ में कुछ भी नहीं है। भाई और बहनों, इस पृथ्वी पे कोई इंसान ये बात यीशु मसीह की तरह दावे से नहीं कह सका कि इस दुनिया का जो प्रिंस है उसकी कोई भी चीज़ मेरे में नहीं है। केवल एक ऐसा बंदा इस पृथ्वी पे था, गॉड मैन, जिसके अंदर दुनिया के प्रिंस का कुछ भी नहीं था, जिसका नाम है प्रभु यीशु मसीह। इसी का यूहन्ना 16:11 पढ़ लें, यूहन्ना रचित सुसमाचार 16:11 सुने क्या कहता है, ऑफ जजमेंट बिकॉज द प्रिंस ऑफ दिस वर्ल्ड इज जज्ड। इस दुनिया के राजकुमार की जजमेंट हो रही है। कौन कर रहा है जज? यहोवा परमेश्वर। इफिसियों 2:2 पढ़ लीजिए, पहला यूहन्ना 3:9 पढ़ लीजिए, और पहला यूहन्ना 5:18। ये जगत का हाकिम है। कौन है? शैतान। हालेलुया। मैं एक वचन पढ़ देता हूँ आपको, 5:18, पहला यूहन्ना 5:18, यहाँ पे लिखा है, वी नो दैट हू एवर इज बॉर्न ऑफ गॉड सिनेथ नॉट, ही इज बिगॉटन ऑफ गॉड एंड कीपेथ हिमसेल्फ एंड द विकेड वन टचेथ हिम नॉट। जो परमेश्वर से जन्मा है वो पाप नहीं करता। ये नहीं लिखा पाप कर नहीं सकता, वो पाप नहीं करता। क्यों? क्योंकि उसके अंदर परमेश्वर की नेचर वास करती है। सिन नेचर नहीं, गॉड नेचर वास करती है, और ऐसे व्यक्ति को शैतान छू नहीं पाता है। यह नहीं कि छूता नहीं है, छू पाता नहीं है। हालेलुया। तो पहला यूहन्ना 2:16 में लिखा है, पहला यूहन्ना 2:15 अगर हम पढ़ेंगे तो लिखा, लव नॉट द वर्ल्ड नीदर द थिंग्स दैट आर इन द वर्ल्ड, इफ एनी मैन लव द वर्ल्ड द लव ऑफ द फादर इज नॉट इन हिम। देखिए कितना अद्भुत कलाम है और कितना सख्त भी है। कहता है संसार से प्यार मत करो। किससे प्यार मत करो? कॉस्मोस से। क्यों? क्योंकि इस कॉस्मोस का राजकुमार कौन है? शैतान है। ये जो दुनिया का सिस्टम है ना,
ये सिस्टम का मालिक है शैतान। इस दुनिया का रिलीजियस, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक जो सिस्टम है उसे चला रहा है शैतान। इस सिस्टम के अंदर नहीं आपने रहना। आप दुनिया में तो रह रहे हो लेकिन दुनिया आपके अंदर ना रहे। यीशु मसीह कहते हैं यू आर इन द वर्ल्ड बट नॉट ऑफ द वर्ल्ड। तुम जगत में हो लेकिन जगत के नहीं हो, तुम यीशु मसीह के हो। तो इस संसार, संसार की चीज़ों से अगर आप प्यार करोगे तो पिता का प्यार आपके अंदर नहीं है। अब क्यों लिखता है यूहन्ना ये बात? कहता फॉर ऑल दैट इज़ इन दिस वर्ल्ड, जो कुछ भी इस जगत में है वो क्या है? तीन चीज़ें हैं इस दुनिया में। इस दुनिया में चौथी चीज़ नहीं मिलेगी आपको। ये पूरे संसार का जो सिस्टम है इसमें ये तीन चीज़ें हैं, यूहन्ना लिख रहा है। क्या क्या है इस दुनिया में? लस्ट ऑफ द फ्लैश, इस दुनिया में शरीर की वासना है, एंड द लस्ट ऑफ द आई, एंड द सेकेंड थिंग दैट द वर्ल्ड ऑफर्स यू इज द लस्ट ऑफ द आई। लस्ट ऑफ द फ्लैश, लस्ट ऑफ द आईज, एंड द थर्ड थिंग दैट द वर्ल्ड ऑफर्स यू इज द प्राइड ऑफ लाइफ। इस जगत में क्या है भाई और बहनों? इस जगत में है लस्ट ऑफ द फ्लैश, शरीर की अभिलाषा। इस जगत में है आँखों की अभिलाषा। यूहन्ना दो, पहला यूहन्ना 2:16 में लिखा है, लस्ट ऑफ द फ्लैश जिस्म की ख्वाहिश है इस जगत में, लस्ट ऑफ द आईज आँखों की ख्वाहिश है इस जगत में, और तीसरी चीज है क्या है? प्राइड ऑफ लाइफ। प्राइड ऑफ लाइफ जीवन का घमंड है। तीन चीजें हैं इस दुनिया में। आपको मालूम यूहन्ना परमेश्वर का दास इस जगत में जो कुछ है, इस जगत का हाकिम वो बताता है शैतान है। डियाबलोस उसका नाम है, द डेवल, हस्तान उसका नाम है हिब्रू में। वो इस दुनिया को रन कर रहा है, इस दुनिया के सिस्टम को। मैंने आपको वचन दिए, पहला दूसरा कुरिन्थियों 4:4 में लिखा है, और मैंने बहुत से स्क्रिप्चर्स आपको दिए यूहन्ना रचित सुसमाचार में से, पत्रियों में से। वो इस संसार के सिस्टम को चला रहा है, कौन? शैतान। और इस संसार में वो लोगों को क्या ऑफर करता है? कौन सी चीज़ शैतान ने ऑफर की इंसान को? परमेश्वर ने इंसान को बहुत कुछ ऑफर किया, मालूम आपको? परमेश्वर ने आदम को 5 जबरदस्त ब्लेसिंग दी जेनेसिस में, उसके ऊपर मैं किसी समय आपको सिखाऊंगा वो हीब्रू पर्सपेक्टिव क्या है उसका। 5 ब्लेसिंग, 5 ऐसी अद्भुत बरकतें दी यहोवा परमेश्वर ने। किसे दी? इंसान को। हालेलुया। 5 ऐसी अमेजिंग ब्लेसिंग दी यहोवा ने आदम को, और यहोवा ने पहले ही आदम को अपने स्वरूप में और अपनी समानता में बनाया। He created Adam in his image and he created Adam in his likeness. God is the creator, he is the father. He created man in his image, in his likeness. Hallelujah. और परमेश्वर का कलाम क्या बताता है? वचन में लिखा है he put him to keep the garden. उस वाटिका को keep करने के लिए, Hebrew word है शमार। हिब्रू वर्ड जो है उसके लिए वो है शमार। परमेश्वर ने गार्डन को कीप करने के लिए, शमार करने के लिए आदम को गार्डन ऑफ ईडन में रखा और उसे 5 ब्लेसिंग दी, जिसके ऊपर मैं अभी नहीं, मैं फिर किसी समय आपसे बात करूंगा। 5 इब्रानी भाषा के अद्भुत शब्द हैं वहाँ पे, 5 अद्भुत शब्द हैं जो 5 बरकतें यहोवा परमेश्वर ने आदम को दी। उसके ऊपर मैं आपको अवश्य एक बहुत अद्भुत संदेश आपके साथ बांटूंगा, जो आदम को 5 ब्लेसिंग दी गई। और परमेश्वर ने आदम को जीवन का, जीवन के फल देने वाला ट्री ऑफर किया। उसने कहा जितने ट्रीज हैं सबका फल खाना। वो जीवन के वृक्ष का फल खा के ही कुड हैव लिव्ड फॉर एवर एंड सिन वुड हैव नेवर एंटर्ड द वर्ल्ड। लेकिन उसको डिसीवर ने, भरमाने वाले ने, धोखा देने वाले ने क्या ऑफर किया मालूम आपको? उसको धोखा देने वाले ने ऑफर किया ट्री ऑफ द नॉलेज ऑफ ईवल एंड गुड, भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष का फल। जब उसने ऑफर किया हवा को भले और बुरे के ज्ञान देने वाले वृक्ष का फल ऑफर किया, तो सुने ध्यान से, अब जेनेसिस में चले मेरे साथ, उत्पत्ति की पुस्तक
उत्पत्ति की पुस्तक उसका 3 अध्याय जेनेसिस चैप्टर नंबर 3 मैं आपके लिए पढ़ता हूँ पहले वचन से। नाउ द सर्पेंट वॉज मोर सटल देन एनी बीस्ट ऑफ द फील्ड विद विच द लॉर्ड गॉड हैड मेड एंड ही सेड अनटू द वुमन। इस सर्पेंट ने, सांप लिखा है हिंदी में लेकिन हिब्रू वर्ड है नखाश। नखाश जो हिब्रू वर्ड है जिसे यहाँ पे ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश में सर्पेंट और हिंदी में सांप, लेकिन ये असली शब्द है नखाश। नखाश एक बहुत डीप हिब्रू वर्ड है, इसके एक मीनिंग नहीं है, इसके 3 मीनिंग है। सुने नखाश का मीनिंग क्या है। नखाश का मीनिंग है ब्राइट एंड शाइनिंग वन, समथिंग दैट शाइन्स लाइक गोल्ड, समथिंग दैट शाइन्स लाइक ब्रास। जब सूर्य की किरणें पड़ती है ना ब्रास के ऊपर, पीतल के ऊपर, पीतल चमकता है, ऐसे चमकने वाला, पहला इसका मतलब है। दूसरा इसका मतलब है डिवाइनर, इसका मतलब है चार्मर, जादू करने वाला, भरमाने वाला, डिविनेशन करने वाला। और तीसरा इसका मतलब है सर्पेंट, सांप। तो ये जो सर्पेंट है, सांप है, इसके अंदर एक क्वालिटी नहीं, 3 क्वालिटीज हैं। ये शाइनिंग वन है और चार्मर है और क्या है, सर्पेंट है। वो क्या करता है, ही सेड अन टू द वुमन, ये हैथ गॉड रियली सेड ई शैल नॉट ईट ऑफ एवरी ट्री ऑफ द गार्डन। क्या यहोवा ने सचमुच कहा है, इलोहिम ने सचमुच कहा है कि सारे ट्रीज का फल नहीं खाना। तो वुमन क्या करती, सेकंड, एंड द वुमन सेड अन टू द सर्पेंट। देखिए सबसे पहली बात, ईव को सर्पेंट से बात करने की ज़रूरत ही नहीं थी, वो उसे इलोहिम यहोवा के नाम में झिड़क सकती थी। और मैंने आपको बोला परमेश्वर ने आदम को कहा कीप द गार्डन, हिब्रू वर्ड है शमार। हिब्रू वर्ड है शमार, और यहां पे एक और हिब्रू वर्ड है जो हिब्रू वर्ड है मले। मले हिब्रू वर्ड का मतलब है कि एडम वॉज ए शेपर्ड, और एडम को स्पिरिचुअल अथॉरिटी दी गई थी लाइक द स्टाफ, जैसे चरवाहे के पास स्टाफ होता है। तो एडम को उसे वहां से खदेड़ना चाहिए था, लेकिन उसने ये काम नहीं किया। ईव शुड नॉट हैव हैड एनी डायलॉग, पर्टिकुलरली व्हेन द सर्पेंट इज कास्टिंग डाउट ऑन द वर्ड ऑफ द लॉर्ड। शैतान का सबसे पहला काम क्या हुआ, मैनकाइंड को शैतान ने जब डिसीव किया, धोखा दिया, सबसे पहला काम उसने क्या किया, उसने परमेश्वर के कलाम के ऊपर सवालिया चिन्ह लगाया। मैंने सुबह भी आज आपको बताया, शैतान आपके फेथ पे अटैक करता है। डेवल वॉन्ट्स टू अटैक द फेथ दैट इज इनसाइड यू, जो विश्वास आपके अंदर है, जो पवित्र आत्मा के द्वारा, कलाम के द्वारा डाला गया है। परमेश्वर ने हम में से हर एक को विश्वास बीज के रूप में दिया है, सबको विश्वास का एक मेजर मिला है, उसको ग्रो करना हमारा काम है, नर्चर करना है परमेश्वर के कलाम के द्वारा, क्योंकि विश्वास कलाम को सुनने से आता है। विश्वास के लिए कोई टैबलेट आप नहीं खा सकते, विश्वास के लिए आपको परमेश्वर का कलाम चाहिए, परमेश्वर का जिंदा कलाम, मखौर। मैंने आपको बताया जीवित जल का जो फाउंटेन है, और मैंने आपको बताया मोरे, कलाम की बारिश जब आपके ऊपर होगी, मोरे होगा, मोरे का मतलब सिखाने वाला, शिक्षक, और मोरे का मतलब बारिश कलाम की, वो आपके अंदर ईमान पैदा करेगी। और कलाम ईमान पैदा करता है, शैतान हमेशा परमेश्वर के कलाम पे सवालिया चिन्ह लगाता है। उसने सबसे पहला काम, सबसे पहला डायलॉग शैतान का मैनकाइंड के संग यही है, डिड गॉड रियली से, क्या इलोहिम परमेश्वर ने सचमुच कहा है। दैट इज द इंसिनुएशन, एवरी सिनिस्टर मूव ऑफ सेटन इज सम हाउ टू डिस्ट्रॉय फेथ इनसाइड योर हार्ट एंड कास्ट एस्पर्शन एंड डाउट ऑन द वर्ड ऑफ द लॉर्ड। दैट इज द स्ट्रेटजी ऑफ द डेवल। वो आपके माइंड के अंदर जब लड़ाई करता है ना, परमेश्वर के कलाम को डाइल्यूट करता है, परमेश्वर के कलाम को अंडरमाइन करता है, परमेश्वर के कलाम की अथॉरिटी को आपकी लाइफ से तोड़ना चाहता है। शैतान की यही स्ट्रेटजी है। यीशु मसीह ने फरीसियों सदूकियों को क्यों डांटा,
कहता हाय तुम्हारे ऊपर, तुम परमेश्वर के कलाम को, यीशु मसीह कहते हैं मरकुस रचित सुसमाचार 7 अध्याय के 7 वचन में, यू मेक द वर्ड ऑफ गॉड ऑफ नो इफेक्ट, फ्रेंच वर्ड है नल एंड वॉइड, तुम परमेश्वर के कलाम के अंदर जो कुदरत है उसे काम नहीं करने देते। क्यों? क्योंकि तुम अपने रिचुअल, अपने ट्रेडिशन, अपनी परंपराएं सिखाते हो और परमेश्वर के कलाम को रद्द करते हो। परमेश्वर के एक एक वचन में कुदरत है, परमेश्वर का एक कलाम ये सारी दुनिया को पैदा कर सकता है। ये वही क्रिएटिव वर्ड है जिसने ब्रह्मांडों को, कॉस्मोसों को रचा है। तो सबसे पहला उसने काम क्या किया, ही पुट अ साइन ऑफ इंटरोगेशन, डिड गॉड रियली से, क्या प्रभु ने सचमुच कहा है। तो हवा का जवाब बड़ा अफर्मेटिव, यस गॉड सेड इट एंड आई बिलीव इट, हाँ यहोवा ने कहा और मैं विश्वास करती हूं, ये कहना चाहिए था। तो वो भाग जाता वहां से। सेटन आएगा ना आपके पास, तो भाई और बहनों डायलॉग मत कीजिए उसके साथ। यीशु मसीह ने डायलॉगबाजी नहीं की शैतान से। मैं बड़ा हैरान होता हूँ, पंजाब में बहुत सारे पादरी दुष्ट आत्माएं जब निकालते हैं ना, पूरा वीडियोग्राफी करते हैं उसकी, कौन है तू, कितों आया, तेनों किन्ने घल्या, दसता मेरे बेच अग हैगी कि नहीं। बदरू बोलती जी तुसी ते अग ही अग हो, अ कुर्सी विच की दिखदा, अग ही दिखती है जी, तुसी ते संत बड़े अग हो यहोवा दी। वो अपनी पब्लिसिटी बदरुओं से करवाते हैं, पूरा बना के ना, पूरा उसका दुष्ट आत्माओं को। मैंने कलाम में ये नहीं पढ़ा कहीं भी दुष्ट आत्माओं को खिलाना क्या होता है जी, बदरुआ नु खिडाना है, ये कहाँ से सीखा इन लोगों ने। एक्सोरसिज्म जो है ये खिलाने वाला काम जादूगर करते हैं, टोना करने वाले करते हैं। यहोवा के दासों को यही हुक्म है कि मेरे नाम में वो दुष्ट आत्माओं को झिड़केंगे और वो निकल जाएंगी। उसकी पूरी वीडियोग्राफी करके, वीडियो डाल के माइलेज लेते हैं, दिखाते हैं कि हम कितने अभिषिक्त हैं। बदरुओं से पब्लिसिटी करवाते हैं अपनी जी, संत जी तो बहुत, वो वीडियो डालेंगे ताकि लोगों पे असर हो, लोगों के दिलों पे, लोग जाने कि ये कितने अभिषिक्त बंदे हैं। देखिए मेरा स्वामी कितना इसके उलट था। यीशु मसीह की सबसे पहली एडवर्टिजमेंट, पब्लिसिटी बदरुओं ने की है। यीशु मसीह को बदरुएं फटके से पहचानती थी और चिल्ला के कहती थी, क्या कहती थी, यू आर द सन ऑफ द मोस्ट हाई, यू आर बिनय हा एल लियोन, ये बोलती थी बदरुएं, यू आर बिनय बिनय हा एल लियोन, यू आर बेन हा एल लियोन, तू अत महान का, महाप्रतापी परमेश्वर का पुत्र है। और यीशु मसीह क्या करता था, उन्हें झिड़कता था, खामोश, उसी समय उन्हें चुप करवा देता था। यीशु मसीह को दुष्ट आत्माओं की गवाही नहीं चाहिए, आज के कई पादरियों को चाहिए दुष्ट आत्माओं की गवाही। वीडियो बना के डालते हैं ताकि लोगों को पता लगे कितने तगड़े पादरी साहब हैं, और भीड़ों की भीड़ फिर उनके पास आए वहां पे, ये काम करते हैं। और भाई और बहनों मैं बड़ा अफसोस करता हूँ, कई बार औरतें खेलती हैं और इधर उधर डोलती फिरती हैं, रोल करती हैं, उनकी बॉडी इधर उधर घूमती है, कपड़े उतरते हैं उनके शरीर से, बहुत ही बुरा लगता है देखने में। वो ऐसे वीडियो डालते हैं, जरा सोचें अन्य जाति के लोग क्या सोचेंगे इसके विषय में, ये सोचें जरा। ये बहुत चीप पब्लिसिटी है, बहुत घटिया निम्न स्तर की पब्लिसिटी है। यीशु मसीह को ऐसी पब्लिसिटी नहीं चाहिए थी। यीशु मसीह ने बदरुओं की, सबसे पहली पब्लिसिटी बदरुओं ने की, यीशु मसीह को बदरुओं की गवाही नहीं चाहिए। आपको मालूम, जब यीशु मसीह लोगों को चंगा करता था शुरू शुरू में, बड़े बड़े रोगों से, लांतों से निकालता था, यीशु मसीह लोगों को कहता था किसी को बताना मत, ऐसा है हमारा प्रभु, हमारा स्वामी ऐसा है। हालेलुया, थैंक यू जीसस, हालेलुया, प्रेज द नेम। आपको मालूम उसने जो गदरीन के इलाके में रहता था दुष्ट आत्माओं से जकड़ा, जिसके अंदर लश्कर था, यीशु मसीह ने लश्कर निकाल दिया उसका। यीशु मसीह गया ही उसके लिए था, और यीशु मसीह ने तूफान का सामना किया। आपको मालूम समुंदर में तूफान आया, समुंदर खिलाफ हो गया यीशु मसीह के, और आंधी खिलाफ हुई, स्टॉर्म एंड द सी, दे बोथ केम अगेंस्ट, यू नो देर वॉज अ गॉड इन द स्टॉर्म एंड देर वॉज अ गॉड डीमन गॉड इन द सी। याम, हिब्रू का वर्ड है याम, उसके अंदर एक रूह थी जो यीशु मसीह को अपोज कर रही थी, और स्टॉर्म गॉड जिसे मिथोलॉजी में थोर कह देते हैं, वो यीशु मसीह का विरोध कर रहे थे, जाने नहीं देना चाहते थे यीशु मसीह को वहां पे। यीशु मसीह गया, उनको डांटा उसने। आपको मालूम
कलाम में लिखा है यीशु मसीह ने आंधी को डांटा और तूफान को डांटा। आपको मालूम एरामिक में यीशु मसीह ने क्या कहा? जैसे कोई इंसान अपने कुत्ते को डांटता है, शट अप शट अप, और वो वहीं थम गए। वो मालिक है। यीशु मसीह ने कभी शो केसिंग नहीं की अपने वरदानों की। यीशु मसीह ने कभी अपने वरदान दिखा के सेवकाई बनाने की कोशिश नहीं की, या की बताइए मुझे। वो गया क्योंकि वो उस इंसान से प्यार करता है, और वो बंदा खिंचा आया जहाँ भी था ना कब्रों में, वो दौड़ा आया पाकरू से खींच के, और कहाँ गिरा? आके यीशु मसीह के कदमों में गिरा। और यीशु मसीह उस बंदे से पूछते हैं, तेरा नाम क्या है? एक ही मर्तबा खुदावंद यीशु मसीह नाम पूछते हैं। इसके अलावा कहीं भी खुदावंद यीशु मसीह ने बदरू वाले बंदे का नाम नहीं पूछा। और क्या आप क्या सोचते हो, वो बदरू का नाम पूछ रहा था? यीशु मसीह को बदरुओं का रेज्यूमे लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। यीशु मसीह बदरुओं का बायोडाटा नहीं इकट्ठा करता। पादरी करते हैं अपनी पब्लिसिटी के लिए इकट्ठा, ताकि वीडियो डाल के लोगों को दिखाएं हम कितने अभिषिक्त हैं। यीशु मसीह उस बंदे की रूह को, उसकी सोल को जगा रहा है। उस बंदे के अंदर इतनी बदरुएं हैं, वो बदरुओं से ऑब्सेस्ड है, पोजेस नहीं है, पोजेस की अगली डिग्री में चला गया है। ही इज ऑब्सेस्ड बाय द डीमन। व्हेन डीमंस ऑब्सेस दैट मींस यू लूज कंट्रोल ओवर योर बॉडी एंड योर माइंड। दैट मैन हैज नो कंट्रोल ओवर हिज माइंड, ओवर हिज बॉडी। द डीमंस आर मेकिंग हिम गो क्रेजी एट ऑल टाइम्स। ही इज डूइंग थिंग्स बिकॉज द डीमंस आर मेकिंग हिम डू। He lost his control. The demonic spirits have obsessed the man to the degree that he cannot do anything on his will. His will is captured by the enemy. The enemy has besieged that man's will and he cannot do anything on his own will. So what Jesus is doing? Jesus is not asking the name of the devil. He is not interested in knowing the name of the devil. He knows everything. Why would he ask the name of the devil? Jesus is waking up the soul of the man. He is calling forth the will of man. His will is sold into the hands of the demon. लश्कर के हाथ में उसकी विल है, लश्कर उसे दौड़ाता है, लश्कर उसे नंगा रखता है, वो अपनी मर्जी से नहीं कुछ कर रहा है। यीशु मसीह उस इंसान को जगा रहा है, उसका नाम पूछ रहा है, लेकिन वो ऑब्सेस्ड है। तो बदरू बोलती है, जो चीफ बदरू है वो कहती है, माय नेम इज लिजियन। फिर उसके बाद लिखा, सारे बोलते हैं और वी आर मैनी। सोचें जरा, सारी बदरूएं बोलती हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह पूछता है, कौन है तू, कितों आया, किन्ने तेनू घल्या, दस किन्ने खवाया तेनू, दसता मैं कौन है, परमेश्वर का पुत्र है, अग देखदा कि नहीं, अग दिख रही तेनू। ये चीप बातें हैं। यीशु मसीह ने किया ऐसा? वो बदरुओं ने यीशु मसीह के चरणों में गिर के बेनती की। पढ़ लें कलाम में, वहां लिखा था डीमंस बिसॉट हिम। बदरुओं ने यीशु मसीह के आगे मिन्नत की। यीशु मसीह तो बदरुओं की मिन्नत भी मान लेता है। जो यीशु मसीह के चरणों में झुक के बेनती करते हैं वो उनकी सुनता है, वो आपकी क्यों ना सुनेगा। आप मांगते नहीं हो, तरद्दद के साथ मिन्नतें नहीं करते, चिरोरियां नहीं करते यीशु मसीह के कदमों में, उसे ढूंढते नहीं हो, तलब नहीं है, खोज नहीं है, भूख नहीं है, प्यास नहीं है, इसलिए दुआ का जवाब नहीं मिलता है। तो वह बदरुएं कहती हैं, हमें सूरों में भेज दो। वो सूअर जो थे, वहाँ पे जूस देवता का टेंपल था, उस देवता को कुर्बानी चढ़ाए जाने थे सूअर। यीशु मसीह सूरों में भेज देता है, सूअर मर जाते हैं। तो जो सूरों को पाल रहे थे लोग, वो पुजारी थे जूस, वो यीशु मसीह के पास आके कहते हैं, हमारी हदों में से चला जा। अब देखें, यीशु मसीह ने खुद सिखाया है कि अगर तुम किसी गाँव नगर में जाओ, वहाँ के लोग तुम्हें कबूल ना करें, तो जूते झाड़ देना, तुम्हारे जूतों की धूल उस नगर गांव के खिलाफ गवाही देगी। खुदावंद यीशु मसीह ने खुद सिखाई ये बात। अब खुदावंद यीशु मसीह ने कितना बड़ा काम किया। ये बंदा नंगा घूमता था, इसकी बीवी होगी शायद, बच्चे होंगे, वो छोड़ गए इसको, ये किसी के घर में रहने के लायक नहीं। ये जंजीरों को, संगलों को तोड़ देता था, ऐसी जबरदस्त ताकत थी उन बदरुओं के अंदर। हालेलुया। लेकिन वो सब शिदम हो गई यीशु के आने से। हालेलुया। और ये बंदा कपड़े पहन के लिखा है, इन राइट माइंड, सोफ्रोमोनिया ग्रीक वर्ड है, राइट माइंड में यीशु मसीह के चरणों में बैठा है। हालेलुया। और वो लोग कहते हैं, हमारी हदों से चला जाए। तो अगर मैं होता यीशु मसीह की जगह, मैं तो जुत्ती जरूर झाड़ता। इन्ना वड्डा काम तुहाडा कीता, बदरू ना जकड़िया, बंदा कढ़िया, ये बदरू कोई कढ़ नहीं सी सकदा, मैं कढ़ी है, तुसी मैनू कहंदे हो चला जा, मैं जुत्ती झाड़दा इत्थे। यीशु मसीह ने नहीं ऐसा किया। अगर यीशु मसीह जूती झाड़ देना
तो फिर कोई नहीं बचा सकता। अगर यीशु मसीह ने जूती झाड़ दी तो फिर बंद हो गया दरवाज़ा भाई और बहनों। अब ये बंदा है जिस जो यहाँ रहता था, इसको ये लोग देखते थे, इससे डरते थे। ये कब्रों में चिल्लाता था, चीखता था, दुष्ट आत्माएं इसके अंदर वास करती थी। ये बंदा बदल गया एक पल में। ये बंदा कपड़े पहन के बिल्कुल सोबर माइंड में पूरी तरह हील हो गया, मुकम्मल हो गया, कामिल हो गया। हालेलुया। अब वो जो बंदे कह रहे हैं ना, यहाँ से जूती झाड़, यहाँ से चला जा, वो बंदे अंधेरे में हैं, वो जूस की पूजा करने वाले हैं, शैतानों की परस्तिश करने वाले हैं, वो अंधेरे में लोग हैं। ये एक बंदा है जिसके दिल में ज्योति जग गई है। अब देखें अद्भुत बात, खुदावंद यीशु मसीह से ये बंदा कहता है, मुझे अपने संग ले चल, तू जहाँ जाएगा मैं वहाँ जाऊँगा, मैं तेरे नाम की गवाही दूंगा। सचमुच में वो देगा गवाही, बड़ी ज़बरदस्त गवाही देगा। वो बताएगा मैं नंगा कब्रों में घूमता था, वो बताएगा मेरी बीवी थी, मेरे बच्चे थे, मुझे छोड़ गए, मैं अपने आप को पत्थरों से, आपको मालूम पत्थर के लिए वर्ड क्या है वहाँ पे? मैं रैबिट ट्रेल में चला जाऊँगा, कलाम बहुत लंबा हो जाएगा। वो जो पत्थर है ना वहाँ पे लिखा, स्टोन से अपने आप को काटता था, वो ग्रीक वर्ड है लीथोस, लीथोस। आपको मालूम ये वर्ड बाइबल में दूसरी जगह कहाँ इस्तेमाल हुआ है? प्रेरित पलूस ने किया है कुरिन्थियों की पत्री में। वो कहता है जो पहली व्यवस्था थी वो लीथोस के ऊपर लिखी गई, जो तख्तियाँ थी ना जिसके ऊपर कलाम लिखा गया, उसको ग्रीक में कहा गया लीथोस। और वही शब्द यहाँ यूज़ किया गया, वो पत्थरों से अपने आप को काटता था, अर्थात वो उन तख्तियों से अपने आप को काटता था जिन पे कलाम लिखा हुआ था, क्ले की टैबलेट से अपने आप को काटता था। लेकिन उन तख्तियों पे लिखे कलाम से इसको छुटकारा नहीं मिला, तो परमेश्वर का जिंदा कलाम आ गया। हालेलुया। देहधारी कलाम आया जिसका नाम खुदावंद यीशु मसीह है। उसकी आमद से बदरुएं कांपती हैं, उसकी आमद से पैताल थर थर कांपता है, उसकी आमद से जंजीरें टूटती हैं, उसकी आमद से रोगी बिस्तरों से खड़े हो जाते हैं, उसकी आमद से समुंदर फट जाते हैं, उसकी आमद से जादू टूने दम तोड़ देते हैं। वो अद्भुत है। हालेलुया। वो सामर्थी है। खुदावंद यीशु मसीह निराला है। खुदावंद यीशु मसीह अनूठा है। खुदावंद यीशु मसीह के जैसा कोई नहीं है। हालेलुया। वो अंधी आँखों को खोलता है, वो लंगड़ों को चलाता है, वो मुर्दों को जिंदा करता है। यीशु जा रहा है सुंदर नगर की ओर। सुंदर फाटक है, नयन नगर है, उसके फाटक से अंदर जा रहा है। नयन का मतलब होता है ब्यूटीफुल। उसके अंदर जा रहा है खुदावंद, उस गेट से अंदर घुस रहा है, उस गेट से बाहर आ रहा है मौत का जनाजा। एक विधवा औरत है, उसका जवान बेटा मर गया है, वो बड़ी दुखी है। और ये जो जनाजा है ये खुला कॉफिन है, खुला कॉफिन लेके जा रहे हैं उसको दफन करने के लिए, और बेवा माँ रो रही होगी। इधर से मौत निकल रही है फाटक में से, उधर से फाटक के अंदर जिंदगी आ रही है। उस जिंदगी का नाम है यीशु मसीह। हालेलुया। जिसके पास खुदा का बेटा है उसके पास जिंदगी है। यीशु जिंदगी है। हालेलुया। यीशु जिंदगी देता ही नहीं है, यीशु खुद में जिंदगी है। भाई और बहनों, इधर से जिंदगी जा रही है, उधर से मौत आ रही है, दोनों की आपस में टक्कर हुई, टाकरा हुआ, जिंदगी मौत पे गालिब आई। उसने उस बेवा के जवान बेटे को जो मर गया था, मुर्दा था, कॉफिन में से खड़ा करके वापस दे दिया उसको। हालेलुया। वो अद्भुत है। वो चर्च के अंदर अगर आएगा ना कलीसियाओं में, तो भाइयों अद्भुत रूहानी हंगामा हो जाएगा। वो है नहीं चर्च के अंदर, इसलिए कलीसियाएं सूखी और ड्राई हैं, इसलिए डेसोलेट हैं, इसलिए उन्होंने हौद बनाए हुए अपने अंदर, क्योंकि मखौर नहीं है वहां पे, जीवन के जल के सोते नहीं हैं। इसलिए उन्होंने अपनी थियोलॉजी से, अपने ज्ञान से, अपनी हमोनेटिक्स, अपनी अपोलोजेटिक्स से अपने प्रोग्राम चला रहे हैं वो अंदर। मखौर तो नहीं है वहाँ पे, मोरे नहीं है, यारा नहीं हो रहा वहाँ पे, लेकिन उन्होंने हौद बनाए हुए हैं। प्रभु यहोवा कहता है इन हौदों में कुछ भी नहीं है। अब ये बंदा देखे, यीशु मसीह से कहता मैं तेरे पीछे पीछे जाऊँगा, तेरी गवाही दूंगा। अगर मैं होता ना तो मैं तो कहता चल भाई अगली कन्वेंशन है वहाँ जाके बताना कि तेरे लिए पास्टर विनोद ने प्रार्थना की है। बीच में 5-7 बार जरूर बोलना, पास्टर जी ने मेरे लिए दुआ की तो ये काम हुआ। बीच बीच में नाम लेते रहना। यीशु मसीह ने इसको अपने पीछे नहीं आने दिया। कितनी बड़ी गवाही थी, कितना ज़्यादा पब्लिसिटी होती यीशु मसीह की, कितनी माइलेज मिलती मिनिस्ट्री को। आपको मालूम क्यों नहीं आने दिया? यीशु मसीह को मालूम है जो इसके लोग हैं ना गदरीन के, वो अंधेरा हैं सारे। एक रोशनी जली है, एक चिराग। तो ये बड़ा सेल्फिश होगा अगर यीशु मसीह इस चिराग को अपने संग ले गया।
यीशु मसीह उसे कहता, जा अपने लोगों में जाके बता कि यहोवा ने तेरे लिए कितने बड़े बड़े काम किए हैं। हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह को नहीं चाहिए ऐसी गवाहियां, सुन रहे मेरी बात, जैसी लोग करते हैं अजीब काम। तो मैं आपको बता रहा था कि शैतान ने उसके आगे प्रश्न चिन्ह लगाया जो प्रभु यहोवा ने कहा था, डिड गॉड रियली से। तो वो उससे डायलॉग करती है। आपको शैतान से डायलॉग बाजी नहीं करनी, आपको शैतान से अगर सामना करना है तो कलाम से करना है, केवल कलाम बोलना है। वो इससे डरता है, जिंदा कलाम से, और वो भाग जाएगा। लेकिन क्या लिखा है, अपने आप को यहोवा के हाथों के नीचे करो पहले, फिर शैतान का सामना करो, तो वो भाग जाएगा। अगर आपका लाइफ क्रूस पे नहीं चढ़ाई गई, अगर आपके जीवन में पाप है, आपके जीवन में गुप्त गुनाह है, और शैतान को आप डांटते हो, तो शैतान तो नहीं डांटा जाएगा, आपका बैंड बजा देगा शैतान। अगर आपका जीवन क्रूस पे चढ़ा हुआ है, आप पवित्र और धर्मी जीवन जी रहे हैं, तभी शैतान डरेगा जब आप कहेंगे दूर हो जा शैतान, नहीं तो वो नहीं डरेगा। सुन रहे मेरी बात, बहुतेरे डांटते हैं, उनके डांटने से शैतान डांटा नहीं जाता। बहुतेरों ने कोरोना को जूते भी मारे हैं, भविष्यवाणियां की हैं, लेकिन सच्ची थोड़ा हुई भविष्यवाणी उनकी। लिखा है पहला योना 2:16 में, लस्ट ऑफ द फ्लैश, शरीर की ख्वाहिश, शरीर की वासना। तो वो औरत क्या करती है, वो सरपंट को जवाब देती है, वी मे ईट ऑफ द फ्रूट ऑफ द ट्री ऑफ द गार्डन, बट द फ्रूट ऑफ द ट्री विच इज इन द मिड्स ऑफ द गार्डन, गॉड हैथ सेड ही शैल नॉट ईट इट ऑफ इट नीदर शैल ही टच लेस्ट ही डाई। उसने कलाम के संग जोड़ दी बात, प्रभु ने ये नहीं कहा था इसे छूना मत, प्रभु ने कहा था इसे खाना मत, लेकिन ईव ने संग में जोड़ दिया कलाम के। ना तो कलाम के बीच में कुछ जोड़ना है ना घटाना है, ये बहुत डेंजरस काम है। परमेश्वर के कलाम को तोड़ना मरोड़ना, परमेश्वर के कलाम को अपने मकसदों के लिए तोड़ मरोड़ के पेश करना, वो चाहे लोगों से पैसा निकलवाना हो, बीजो वाली टीचिंग देनी हो, चाहे किसी और शिक्षा को तोड़ मरोड़ के पेश करना, ये बहुत श्रापित काम है। हालेलुया। तो क्या करता है शैतान, शैतान हवा को वही दरख्त अपनी रोशनी में दिखाता है। शैतान की एक अपनी रोशनी है, उस रोशनी में जब ट्री देखती है ना हवा, तो पढ़ें 6 वचन, एंड व्हेन द वुमन सॉ, उसने देखा, पहला काम क्या किया, देखा, आंखों से देखना। आपको मालूम यूनानी भाषा में मूर्ति पूजा क्या चीज है, मूर्ति पूजा किसे कहा गया, दो शब्द हैं ग्रीक भाषा के, ईदो लोलात्रिया, ईदो का मतलब होता है देखना, लोलात्रिया का मतलब होता है पूजा करना। जिस चीज को आप आंखों से देखते हो उसकी आप पूजा करते हो, वो है मूर्ति पूजा, सर्व करते हो, सेवा करते हो। आप आंखों से देखा और आपने उसकी सेवा की, दैट इज कॉल्ड मूर्ति पूजा। ईदो लोलात्रिया, ईदो का मतलब देखना, लोलात्रिया का मतलब टू सर्व, पूजा करना, वो है मूर्ति पूजा। समझ रहे हैं आप, आंखों से देखना और जिसे देखा उसको सर्व करना, उसकी सेवा करना, उसे परमेश्वर यहोवा का कलाम कहता है मूर्ति पूजा। और आपको मालूम और किस चीज को परमेश्वर का कलाम मूर्ति पूजा कहता है, कुलिसियों की पत्री 3:5 पढ़ लें, वहां पे लिखा है जब इंसान के अंदर लालच आता ना, लालच संसारी चीजों का बहुत ज्यादा लालच, वो मूर्ति पूजा है। कुलिसियों 3:5 पढ़ लीजिए, क्या लिखा वहां पे, कुलिसियों 3:5 में यहाँ पे लिखा, सुने, मोर्टिफाई देयर फॉर योर मेंबर्स विच आर अपॉन दी अर्थ, फर्निकेशन, अनक्लेननेस, इनऑर्डिनेट अफेक्शन, इवल कॉन्क्यूपिसेंस एंड कॉवेटसनेस। कॉवेटसनेस का मतलब लोभ, लालच, विच इज आइडोलेट्री, जो मूर्ति पूजा है। संसार की चीजों का लोभ करना, लालच करना, ये मूर्ति पूजा है। हालेलुया, क्या है, मूर्तियों की उपासना, मूर्तियों की पूजा। आपने मूर्तियों की पूजा की कोई और ही परिभाषा बना रखी है, लेकिन कलाम कुछ और कहता है। हालेलुया। इफिसियों 5:5 पढ़ रहा हूँ आपके लिए, फॉर दिस यू नो दैट नो
whoremonger, nor unclean person, no covetous man who is an idolater. क्या कहता है? ये सुन लो कि ना तो कोई जनाकार, गंदा व्यक्ति, हरामकार, ना कोई लोभी जो कि मूर्ति पूजक है, hath any inheritance in the kingdom of Christ and of God. उसका कोई भी भाग नहीं है परमेश्वर के राज्य में और मसीह के राज्य में. इफिसियों 5:5 भी पढ़ लो. मूर्ति पूजा क्या है? संसार की चीज़ों का लोभ है, लालच है. प्रभु आपसे कहता है ना, कुछ देने के लिए आपसे छोड़ा नहीं जाता, ये है लोभ. और संसार की चीज़ें इकट्ठी कर लें, और संसार की, और आप पागलों की तरह, मूर्खों की तरह संसार की चीज़ों को इकट्ठा करने की दौड़ में लगे हो. प्रभु कहता है आज की रात तेरा प्राण तेरे से ले लिया जाएगा मूर्ख. हालेलुया. तो ये है आँखों की अभिलाषा का मतलब, मूर्ति पूजा है, आइडोलोलेत्रिया. तो लिखा है उसने, औरत ने क्या लिखा है, देखा कि खाने के लिए अच्छा है. वो क्या है? शरीर की अभिलाषा है. फिर उसने देखा, इसका 3:6 उत्पत्ति 3:6 प्लेजेंट टू द आईज, आँखों के लिए बहुत मनभावना, देखने में बहुत मनभावना है. ये है आँखों की अभिलाषा. और तीसरी चीज क्या उसने देखी? मेक वन वाइज, ये बुद्धिमान बना देगा हमें. ये है प्राइड ऑफ लाइफ, जीवन का घमंड. तीन चीजें हैं. ये तीन ही चीजों में शैतान ने यीशु मसीह को जमाया है. उसने कहा रोटियों, पत्थरों को बोल रोटी बन जाए, शरीर की अभिलाषा. हालेलुया. उसने यीशु मसीह को कहा ये सारी किंगडम मैं तुझे दे दूंगा, आंखों की अभिलाषा. आंखों की अभिलाषा. वो यीशु मसीह को कहता है अपने आप को ऊपर से नीचे गिरा दे, एंजल तुझे अपने हाथ में उठा लेंगे. प्राइड ऑफ लाइफ. तीनों चीज़ों में उसने मसीह को अजमाया. उन्हीं तीनों चीज़ों में उसने हवा को अजमाया. हवा गिर गई, मसीह गिरा नहीं. उन्हीं तीन चीज़ों में आपको और मुझे अजमाता है वो. हालेलुया. तीन चीज़ों में. आपको मालूम लस्ट जो है, लस्ट ऑफ फ्लैश, लस्ट ऑफ आईज, आंखों की अभिलाषा, शरीर की अभिलाषा, आपको मालूम इसके लिए क्या वर्ड है? ग्रीक भाषा में वर्ड है एपथूमिया. एपथूमिया बड़ा एक स्ट्रेंज वर्ड है लस्ट के लिए. एपथूमियों का मतलब होता है जब कोई इंसान तेज तेज दौड़ता है ना, तो वो क्या करता है, ऐसा करना. जब इंसान के अंदर पाप की इच्छा पैदा होती है, सुन ले ध्यान से, जब भी पाप की इच्छा पैदा होगी, मान लो कहीं पैसा पड़ा है, उसके दिल में आया मैं चोरी करके ले जाऊं, या उसके दिल में आया किसी औरत के संग मैं जनाकारी करूं, या उसके दिल में आया कोई बड़ा झूठ मैं बोलूं, तो ऐसे अंदर होने लगता है न्यूमा. उसकी सांसों के अंदर कुछ ऐसे अजीब होने लगता है जब इंसान लस्ट की ओर जाता है, पाप की ओर जाता है. एपथ्यूमिया का मतलब ब्रीदिंग हार्ड, सांस जल्दी तेज होने लग पड़ता है. जब कोई इंसान झूठ बोलता है, जब कोई इंसान जनाकारी की ओर जाता है, ठगी करने की ओर जाता है, या किसी का मर्डर करने की ओर जाता है, तो ब्रीद, उसकी जो सांस है ना, आपको मालूम सांस को क्या कहा गया है, रूहाक कहा गया है हिब्रू में. रूहाक सांस के लिए और पवित्र आत्मा के लिए एक ही शब्द है. पवित्र आत्मा को रूहाक कहा गया है और सांस को रूहाक कहा गया है. लेकिन ग्रीक में वर्ड है न्यूमा. न्यूमा, न्यूमा, न्यूमेटोलॉजी. न्यूमा का मतलब सांस. आपको मालूम जब लोगों को बीमारी होती है ना फेफड़ों की, तो लोग कहते हैं न्यूमोनिया हो गया है. वो बीमारी जो आपकी सांस से जुड़ी है. कोरोना का वायरस भी सांस से जुड़ा है. ये लंग्स को वीक करता है. लंग्स ऑक्सीजन नहीं देते ब्लड को. ब्लड में ऑक्सीजन की क्वांटिटी कम हो जाती है, जिसकी वजह से लोगों की डेथ होती है. हालेलुया. तो औरत कहती है ये हमें वाइज बनाएगा. प्राइड ऑफ लाइफ आपके लिए, आपको मालूम प्राइड ऑफ लाइफ के लिए क्या वर्ड है? एलेक्सोजेनिया. एलेक्सोजेनिया जिसका मतलब सेल्फ एस्टीम. मेरी अपनी भी कोई इज्जत है, मेरा अपना भी कोई मान सम्मान है. सेल्फ एस्टीम जिसे लोग बोलते हैं. आपको मालूम लोग यीशु मसीह को ऐसा समझते हैं
कि जिनी जिन निकल रहा है चिराग में से जो उनकी इच्छाओं को पूरा करेगा। जिनी जिनी बोलते हैं। आपको मालूम जिनी शब्द कहाँ से आता है? जिनी शब्द आता है जीन से, जो हमारे में जीन्स होते हैं, डीएनए। इसके अंदर या तो लस्ट वास करती है डीएनए में, या परमेश्वर की हजूरी वास करती है। हमारे जीन्स के अंदर से लस्ट निकलती है, कामना। तो जब हम उपवास रखते हैं तो क्या होता है? जब हम फास्टिंग करते हैं ना, हम खाना नहीं खाते। हमारे शरीर की ज़रूरत है खाना, आत्मा की ज़रूरत नहीं है। आत्मा की ज़रूरत है कलाम का खाना जो हम खाते हैं। तीन तीन चार चार बारी दिन में हम परमेश्वर के कलाम पे मनन करते हैं, ये है खाना रूह का। तो वचन में लिखा है आत्मा पे मन लगाना तो जीवन है, लेकिन शरीर पे मन लगाना अनंत मौत है। हालेलुया। तो भाइयों और बहनों, ये तीन चीज़ें ही ऑफर करेगा शैतान आपको। आंखों की अभिलाषा, कोई भी चीज़ देख लो आप, कोई भी चीज़ जो संसार आपको ऑफर कर रहा है, वो बंगला हो, गाड़ी हो, रियल एस्टेट हो, या औरत हो, या धन हो, या अवसर हो आपको बड़े बड़े बिजनेस के, जॉब्स के, या आपको बहुत बड़ा सी साइड बंगलों मिलने वाला हो, आपको जेट प्लेन मिलने वाले हों, या आपको बहुत बड़ी पोजीशन मिलने वाली हो, पॉलिटिकल अरीना में बहुत बड़ी कुर्सी मिलने वाली हो, या आपको राजा बनाया जाना हो, सोने का मुकुट आपके सर पर रखा जाना हो, या आपको बहुत महंगे कपड़े मिलने वाले हों, बहुत सारा सोना चांदी धन मिलने वाला हो, ये सब चीज़ें किस कैटेगरी में जाती हैं? संसार और संसार के अंदर जो है, प्रभु के वचन में लिखा है संसार से प्यार मत करो। जो संसार से प्यार करता है वो परमेश्वर को अपना वैरी बनाता है, क्योंकि संसार का ये जो सिस्टम है इसे संसार का प्रिंस चला रहा है, जिसे कहा गया डियाबलोस, हसतान, शैतान। हालेलुया। तो हम उपवास के साथ अपने शरीर को मारते हैं, क्रूस पे चढ़ाते हैं, शरीर की मर्जी पूरा नहीं करते, प्रभु की मर्जी ढूंढते हैं, प्रभु की ओर आते हैं। हमारे शरीर की कामना क्रूस पे चढ़ाई जाती है। हालेलुया। और हमें प्रभु की आवाज़ साफ साफ सुनाई देती है, प्रभु का कलाम हमारे दिल में घर करता है, और भाई और बहनों हम प्रभु के निकट आते हैं। इस मनसा से उपवास रखिए। हालेलुया। उपवास परमेश्वर को नहीं बदलते, परमेश्वर कभी नहीं बदलने वाला परमेश्वर है, उपवास हमें बदलते हैं। लेकिन उपवास जुए तोड़ते हैं, उपवास बंधन तोड़ते हैं, उपवास रोगों के जंजीरों को तोड़ के चंगियाई लाते हैं, उपवास फाइनेंशियल बॉन्डेज जो शैतान ने धन दौलत की बरकतें रोकी उन्हें भी खोलते हैं। शैतान ने जो बंधन आपके बच्चों के इर्द गिर्द डाले उन जंजीरों को उपवास के द्वारा तोड़ा जाता है। शैतान ने जो आपके अवसर बंद किए हैं, आपकी लाइफ में प्रोग्रेस को बंद किया, प्रमोशन को बंद किया, वो खुलती है उपवासों के द्वारा। लेकिन सबसे बड़ी बरकत उपवास की है, हम प्रभु के चरणों के पास आते हैं। हालेलुया। थैंक यू जीसस। प्रभु हम तेरे नाम की महिमा करते हैं। प्रभु जी तेरे हजूर में ठहरना, तेरी आत्मा में रहना खुदावंद, तेरी आत्मा में चलना खुदावंद मुझे भाता है। मैं तेरे हजूर में तेरे चरणों से चिपका रहना चाहता हूँ। खुदावंद मैं अपने इन भाई बहनों के लिए जो ऑनलाइन है इस समय, इन सबको तेरे कील शिदे हाथ में देता हूँ। इनमें से एक एक पे तेरा लहू छिड़कता हूँ। इनके जीवन को, इनके जीवन के मसलों को तेरे हजूर में लाता हूँ। अपना हाथ बढ़ा के इन्हें छू। एक बार फिर मैं सुदेश कुमारी को तेरे कील शिदे हाथ में देता हूँ। सुदेश कुमारी को CMC हॉस्पिटल में छू ले, उसके प्लेटलेट काउंट सुपर नेचुरली ग्रो कर जाए और वो चंगी हो जाए खुदावन। हालेलुया। तेरे लहू की कुदरत काम करे। तेरे खून के साए के नीचे अपने जीवनों को हम रखते हैं खुदावंद। आज का दिन, बाकी समय तेरी उपस्थिति में बने रहने के लिए हमारी सहायता कर, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। शाम को 6 बजे फिर प्रार्थना करेंगे, 6 बजे हम प्रभु भोज लेंगे। तो आप प्लीज़ दाखरस तैयार कर लीजिए, रेजन से बना लीजिए, रेजन को भिगो के ग्राइंड करके उसको पल्प बना लें, और एक रोटी छोटी बनाएं। जब रोटी को आप बेलें, उसके अंदर चाकू से 39 टाइम्स टक लगाएं, टक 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 करके 39 टाइम्स, और उस रोटी में से खाएंगे, उस प्याले में से पिएंगे आज शाम हम। हालेलुया। और उसके बाद आप अपना उपवास खोल सकते हैं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आई विल सी यू 6 PM। जय मसीह की।